हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पिज़्ज़ा ब्रेड। ये देखिए, मैंने 3 ब्रेड के पीसेस लिए हैं। चलिए अब शुरू करते हैं। हम एक तरफ से पहले ब्रेड को सेक लेंगे। इस तरीके से मैंने फ्राई पैन को थोड़ा सा ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया है। ये जो हमने सेक ली है, एक साइड, उस साइड पे हम पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। देखिए, हमारे पास पिज़्ज़ा सॉस है। हम इनके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। पहले इस तरह से हम पिज़्ज़ा सॉस लगा लेंगे। हम इसके ऊपर, ये हमारे पास मोज़रेला चीज़ है, हम थोड़ी थोड़ी ये लगाएंगे। फिर हमारे पास ये चॉप की हुई शिमला मिर्च है, ये हम लगा देंगे। हमने ये हमारे पास चॉप किया हुआ टमाटर है। अब हम फ्लेम को बहुत हल्का सा करके इसको फ्राई पैन के अंदर रख देंगे। अब हम इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ और लगा देंगे। ये मेरे पास ऑरिगेनो है, ये थोड़ा थोड़ा मैं ऊपर लगा दूंगी। हाँ, मेरे पास शिमला मिर्च है, बड़े वाली कटी हुई। ये प्याज है। अब हम एक ढक्कन को ऊपर दे के इसको बंद कर देंगे। चलिए अब हम देखते हैं कि हमारा पिज़्ज़ा जो है, पिज़्ज़ा ब्रेड चीज़ हमारा बन गया है। माशाल्लाह से बहुत ही हमारी चीज़ जो है मेल्ट हो चुकी है। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे, शेयर करें, लाइक करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये आप लोगों का प्यार होता है। चलो अब हम फ्लेम को बंद करते हैं और अपने ब्रेड पिज़्ज़े को निकाल लेते हैं। अब मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ कि कैसा बना है। माशाल्लाह से हमारी चीज़ जो है वो सारी मेल्ट हो चुकी है। ये देखें, माशाल्लाह से हमारी चीज़ जो है मेल्ट हो चुकी है। फ्रेंड्स, ये देखें हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा कितना टेस्टफुल तैयार हुआ है। अब हम कल मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।